फैक्ट नंबर 1, हर मच्छर के 47 दांत होते हैं पर वो आपको अपने डंक से ही काटते हैं। फैक्ट नंबर 2, एक बाज की चोंच एक बंदूक की गोली से भी ज्यादा ताकतवर होती है। फैक्ट नंबर 3, उल्लू एक ऐसा जीव है जिसके दांत नहीं होते। फैक्ट नंबर 4, सेलफिश दुनिया की सबसे तेज तैरने वाली मछली है जो कि 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तैर सकती है। फैक्ट नंबर 5, अमेरिका का कंगारू रेट कभी पानी नहीं पीता। फैक्ट नंबर 6, फ्रांस मात्र एक ऐसा देश है जहाँ एक भी मच्छर नहीं है। फैक्ट नंबर 7, छिपकली एक समय में भाग सकती है या सांस ले सकती है, दोनों काम एक साथ नहीं कर सकती। फैक्ट नंबर 8, श्रिंक्स ऐसे जीव है जो आंख बंद करने के बाद भी देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 9, एक नॉर्मल गार्डन स्नेल के 14,000 दांत होते हैं। फैक्ट नंबर 10, मुर्गे जोर से चिल्लाते वक्त गर्दन हिला के अपने कान को बंद करते हैं जिससे वह बहरे ना हो।